ए फॉर एप्पल, ए फॉर एप्पल। क्या है बच्चों ये? ए फॉर एप्पल। एप्पल मतलब सेब, एप्पल मतलब सेब। आज हम सीखेंगे स्मॉल लेटर अल्फाबेट। ए फॉर एप्पल, बी फॉर बॉल, सी फॉर कैट, डी फॉर डॉग। ठीक है बच्चों, हम सीखेंगे ए से लेकर जेड तक स्मॉल लेटर अल्फाबेट। उससे पहले हम कलर्स जान लेते हैं। ये देखो बच्चों, कितने सारे कलर्स है ये देखो कितने प्यारे प्यारे कलर्स है। ये है येलो कलर, सॉरी पिंक कलर, ब्लैक कलर, ब्लैक कलर, रेड कलर, ग्रीन कलर, ये है ग्रीन कलर, येलो कलर, येलो कलर, ब्राउन कलर, ये है ब्राउन कलर। हम सीखेंगे ABCD, तो चलिए शुरू करते हैं। ए फॉर एप्पल, ये है एप्पल, एप्पल मतलब सेब। ए के बाद क्या आता है बच्चों? बी फॉर बॉल, बी फॉर क्या होता है बच्चों? बी फॉर बॉल, ये है बॉल, बॉल मतलब गेंद। बी फॉर बॉल, बॉल मतलब गेंद। बी के बाद आता है सी फॉर कैट, सी फॉर क्या होता है बच्चों? सी फॉर कैट, कैट मतलब बिल्ली, ये है बिल्ली। सी के बाद क्या आता है? सी के बाद आता है डी फॉर डॉग, डी फॉर क्या होता है बच्चों? डी फॉर डॉग, डॉग मतलब क्या होता है? डॉग मतलब कुत्ता, ये है कुत्ता। डी के बाद क्या आता है? ई फॉर एलिफेंट, ई फॉर क्या होता है बच्चों? ई फॉर एलिफेंट, एलिफेंट मतलब हाथी, ये है हाथी। ई के बाद क्या आता है? एफ फॉर फिश, एफ फॉर क्या होता है बच्चों? एफ फॉर फिश, फिश मतलब मछली, ये है एफ फॉर फिश, फिश मतलब मछली। ठीक है बच्चों, एफ के बाद क्या आता है? जी फॉर ग्राफ्स, जी फॉर ग्राफ्स, ये है ग्राफ्स, ग्रास मतलब अंगूर, ग्रास मतलब क्या होता है बच्चों? ग्रास मतलब अंगूर। जी के बाद क्या आता है? एच फॉर हैन, तो हम लिखते हैं एच फॉर हैन, हैन मतलब मुर्गी, ये है मुर्गी। एच के बाद क्या आता है? आई फॉर आइसक्रीम, आई फॉर क्या होता है बच्चों? आई फॉर आइसक्रीम, ठंडा ठंडा आइसक्रीम। आई के बाद क्या आता है? जे फॉर जग, जे फॉर जग, ये है पानी से भरा हुआ है जग, जे फॉर जग। जे के बाद क्या आता है? के फॉर काइट, के फॉर काइट, काइट मतलब पतंग, ये है पतंग। के बाद क्या आता है? एल फॉर लॉयन, एल फॉर क्या होता है बच्चों? एल फॉर लॉयन, लॉयन मतलब शेर, ये है शेर। एल के बाद क्या आता है? एम फॉर मैंगो, एम फॉर मैंगो, मैंगो मतलब आम, ये है आम, मैंगो मतलब आम। एम के बाद क्या आता है? एन के बाद क्या आता है बच्चों? एन फॉर नेक्स्ट, तो हम लिखते हैं एन फॉर नेक्स्ट, नेक्स्ट मतलब घोंसला, ये है घोंसला। एन के बाद क्या आता है? ओ फॉर ऑरेंज, ये है ओ फॉर ऑरेंज, ऑरेंज मतलब संतरा, ये है संतरा। ओ के बाद क्या आता है? ओ के बाद आता है पी फॉर पैरोट, ये है पी, तो हम लिखते हैं पी फॉर पैरोट, पैरोट मतलब तोता, ये है तोता। पी के बाद क्या आता है? क्यू फॉर क्वीन, तो हम लिखते हैं क्यू फॉर क्वीन, क्वीन मतलब रानी, ये है रानी। क्यू के बाद क्या आता है? आर फॉर रोज, आर फॉर क्या होता है बच्चों? आर फॉर रोज, रोज मतलब गुलाब, ये है गुलाब, रोज मतलब गुलाब। आर के बाद क्या आता है? एस फॉर शीप, ये है शीप, शिप मतलब क्या होता है बच्चों? जहाज।
ये है एस पर शिप मतलब जहाज। एस के बाद क्या आता है बच्चों? एस के बाद आता है टी फॉर ट्रेन। टी पर क्या होता है बच्चों? टी फॉर ट्रेन मतलब रेलगाड़ी, ये है रेलगाड़ी। टी के बाद क्या आता है? यू पर अम्ब्रेला। यू फॉर अम्ब्रेला मतलब छाता, ये है छाता। ठीक है बच्चों, यू के बाद क्या आता है? भी फॉर वैन, तो हम लिखते हैं भी फॉर वैन मतलब गाड़ी। बी के बाद क्या आता है बच्चों? बी के बाद आता है डब्लू फॉर वॉच, तो हम लिखते हैं डब्लू, ये है डब्लू फॉर वॉच मतलब घड़ी, ये है घड़ी। डब्लू के बाद क्या आता है? एक्स, ये है एक्स फॉर एक्समस ट्री। ये देखो बच्चों, ये है एक्समस ट्री। एक्स के बाद क्या आता है? बॉय फॉर याक, तो हम लिखते हैं बॉय फॉर याक, ये है याक। बॉय के बाद क्या आता है बच्चों? बॉय के बाद आता है जेड फॉर जेब्रा, जेड फॉर जेब्रा, ये है जेब्रा। ठीक है बच्चों, आज के वीडियो में इतना ही। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।